खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता है, घुटन सी महसूस होती है, कोई भी मेडिसिन से फ़ायदा नहीं हो रहा है, बेचैनी बढ़ रही है और घबराहट भी हो रही है। तो मित्रों, खांसी चाहे पुरानी हो या नहीं, आज मैं उसके लिए एक ऐसा नुस्खा लाई हूँ जो 20 साल पुरानी खांसी को ठीक करने का दम रखती है। ये देख लो मित्रों, आप देख पा रहे होगे। ये मित्रों, ये क्या चीज़ है? ये है अपामार्ग। इसे हर जगह अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। वैसे इसे हमारे विलेज में इसे अपामार्ग ही कहते हैं। बहुत सारे लोग इसे ओंगा कहते हैं और भी इसके उल्टा काटा बहुत सारे नाम हैं। तो आपको लाने हैं इस अपामार्ग की ये फल वाली डंडी। इसमें फल लगे हुए हैं, छोटे छोटे दाने, इसको आप देख पा रहे होगे। आपको करनी क्या है? वो हाथों में लग जाती है मित्रों। तो आपको करने क्या है, इसके फल को आपको जमा कर लेनी है करीब 10 ग्राम की मात्रा में। इसके फलों को दोस्तों आपको 10 ग्राम की मात्रा में जमा करनी है और उसे तवे पर लेकर उसे अधजली कर लेनी है। यानी वो उसे न तो पूरा भूनना है और न ही कम भूनना है, यानी आधा कच्चा और आधा पक्का होना चाहिए। बस आपकी दवा तैयार है। अब उसे किसी खलबट्टे में लेकर अच्छी तरह से उसकी बारीक पाउडर बना लो। बस हो गई। जिन्हें भी खांसी है, नई हो या पुरानी हो, बस उसका जो चूर्ण आपने बनाया था, 2 चुटकी यानी 2 पिंच ये दवा लेकर आपको मुंह में रख लेनी है और मित्रों ऊपर से गुनगुना जल थोड़ा सा पी लेना है। इसके 4-5 खुराक से आप देखोगे कि चाहे आपकी खांसी 20 साल पुरानी क्यों न थी, पूरी की पूरी आराम पड़ गई है। तो दोस्तों, इसे आप आजमा कर देखें। अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम है या तो फिर आपके आस पड़ोस में आपके बच्चे को, आपके रिश्तेदार में, आपके रिलेटिव में, तो ये नुस्खा आप उसको शेयर कर दें ताकि इसका पुण्य आपको मिल सके। तो मित्रों, मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम फिर से कोई नई जानकारी, नई नुस्खे लेकर। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।